जाफा भाई। हाँ। अम्मी जाफा भाई तो कमरे में है। हुआ क्या है? हाँ हाँ, इधर ही हैं, अपने शलवार में नारा डाल रहे हैं। हाँ हाँ, वो कोई और होगा, वो तो नहीं है। अम्मी क्या कह रही थी? वो साथ वाले घर में मुर्गी चोरी हो गई थी, मम्मा कहती जाके पता करो कहीं जाफा ने तो चोरी नहीं कर ली। अच्छा। इतना बुरा